दोस्तों आज हम बात करेंगे हिकअप्स के बारे में। जी हाँ दोस्तों, हिकअप्स यानी हिचकी जो कभी न कभी सभी को आए होंगे। उस वक्त आप अपने हिचकी को कैसे रोकते हैं? जी हाँ, पानी पीकर। लेकिन अगर मैं कहूँ कि एक इंसान जिसके हिचकी आने पर 1 लीटर नहीं, 2 लीटर नहीं, 10 लीटर पानी पी लिया लेकिन उसकी हिचकी नहीं रुकी। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ चार्ल्स ऑसबर्न। इससे रिलेटेड आपको गूगल पे काफी सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चार्ल्स ऑसबर्न की हिचकी तकरीबन 68 ईयर्स में रुकी थी। 1922 से शुरू होकर 1990 पे रुकी थी।